अरे बाप रे सर ये लग रहा है ट्रू फ्लैगशिप फोन। 1.5 लाख अल्ट्रा रुपए किलर है, 2 लाख रुपए का ये फोन। अल्ट्रा जो कि सबसे ज्यादा अल्ट्रा है। भैया आपके पास ओप्पो का फाइंड X9 अल्ट्रा मिलेगा क्या? मिल जाएगा ओप्पो का फाइंड X9 अल्ट्रा। अरे हाँ यही वाला चाहिए। ये लीजिए सर आपका फाइंड X9 अल्ट्रा। ठीक है भैया एक पैक कर दो आप। सील तोड़ दिया। 100 वॉट्स का चार्जर। आईफोन वाले को सीख ले, सैमसंग वाले भी। ठीक है सर, एकदम बढ़िया, मजा आ गया। अरे बाप रे।